अब जैसे ये हमारे उमेश जी हैं और ये किस्म का रहने वाले हैं, और अभी कुछ एक ऐसा इनके संग में हादसा हुआ था, काम करते हुए अचानक ये गिरे और गिरने से इनका हील का कंपाउंड फ्रैक्चर हो गया था। जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि ये कंपाउंड फ्रैक्चर हुआ था यहाँ से, इसको अपन कंपाउंड फ्रैक्चर कहते हैं। 1, 2 और 3 पीस हो गए थे इनके। हील का जो होता है, हील हड्डी होती है। और अब जैसे यहाँ से देखते हैं तो ये यहाँ से अपने को इतनी हेड एंड क्रेक नहीं दिखती है, लेकिन जब एपीलेटल लेटल के अंदर देखते हैं तो नहीं आएगा, और एपी में देखेंगे तो ये सामने का पोर्शन साफ दिख जाएगा। लेटल के अंदर कई बार हम लोग भी कंफ्यूजन में हो जाते हैं कि ये हड्डी टूटी की नहीं टूटी है। अब यहाँ से अक्सर धोखा हो जाता है, कई अक्सर हमारे संग भी हो जाता है, अक्सर कई जो लिपिड खा जाते हैं कि मानते हैं सब हड्डी का हेड बढ़ रहा है या उस वजह से दर्द हो रहा है। अभी जैसे आप कितना भी इसको बंद करके देखना चाहेंगे तो अपने को दिखेगा नहीं कि फ्रैक्चर, लेकिन जब यहाँ से हमने इसको वापस से रिपीट एक्सरे दूसरा नेक्स्ट करवाया तो इसके अंदर ये चीज यहाँ से दिख रही कि साफ ये हील में कंपाउंड फ्रैक्चर था। और ये जब आए थे तो इनके पैर में स्वेलिंग भी थी, और ये एक्सरे 5 तारीख को हमने इनको करवाया था ये। और प्लस अब उस दिन की कंडीशन देखें और हमने फिर जब एक सेटिंग करी और उसके बाद में आज की जो पोजीशन है उमेश जी की, अक्सर कई पेशेंट्स में ये देखा जाता है कि हड्डी जब टूट के जुड़ती है तो यहाँ से एक हल्का सा ये एक बोन मेरो जो होता है, हड्डियों का जो एक परत उसको अपन बोन मेरो बोलते हैं, अपनी भाषा में हम ये कह सकते हैं कि हड्डी का कैल्शियम जो होता है वो एक परत होके पर जुड़ता है। उसकी वजह से यहाँ से एक हिस्सा पार्ट मोटा हो जाता है हील का। तो हील प्रोसीजर के हिसाब से उसको कैल्शियम का बोन मेरो परत कहते हैं, तो वो एक लॉक कर देता है और वो चीज यहाँ से मोटी हो जाती है। अक्सर कई पेशेंट्स के मुझे भाई व्यू आते हैं, मुझे पूछा जाता है, कहते हैं कि सर हमारा एंकल ट्विस्ट नहीं हो रहा है, एंकल मुड़ नहीं रहा है। तो उसका रीजन ये होता है कि यहाँ से अक्सर पेशेंट भी लापरवाही कर जाते हैं, ज्यादा चलते हैं, तो उसकी वजह से भी जो हील की हड्डी होती है वो जुड़ती है, लेकिन वो बोन मेरो बाहर आके जुड़ जाता है, तो एक मोटापन आ जाता है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको हड्डी को सेट करते हैं। फर्स्ट दिन हम लोगों ने इसको हड्डी को प्रेशर देके इसको सेट किया, और सेट करके फिर हमने इसको सेट किया, और फिर कुछ सपोर्ट और कुछ हमारे पास में आयुर्वेदिक दवाइयां हैं, उनके माध्यम से उनको रिपेयर किया जाता है। तो अभी जैसे आप देख रहे हैं कि एक पर्टिकुलर इनका पैर का मूवमेंट ऐसा ही है, तो हम लोग इसी चीज को लेके चलते हैं कि इनका पैर इन द फ्यूचर 20 दिन के बाद में हमें यह रहता है कि कन्फर्म इनका पैर नॉर्मल तरीके से ऐसे चल सकता है। अभी ये जैसे कि आज इतना पैर इनका ट्विस्ट होकर चल रहा है, तो ये 20 दिन बाद में जब हम इनको खड़ा करके चलाएंगे तब नेक्स्ट आपको जरूर बताएंगे कि इनका क्या रहा। हाँ तो उमेश जी कैसे गिरे थे आप, क्या हुआ आपके संग में? नहीं चल नहीं पा रहा था एडी से, है ना? तो आप गिरे कैसे थे, क्या हुआ था आपके संग? पैर ऐसे नीचे कूद गए थे, जंप किए थे तो जब किए थे थिपा ऐसे है ना। हाँ। बिल्कुल। अब कलर पेंटिंग का काम करते हैं ये उमेश जी। किशनगढ़ में कहाँ रहते हैं आप? किशनगढ़ में राजा रेड्डी के निवासी। किशनगढ़ अजमेर से मात्र नजदीक है, ज्यादा दूर नहीं, 20-25 किलोमीटर दायरे के अंदर ही है, और बिल्कुल ही अजमेर और किशनगढ़ एक ही सीमा में रहते हैं। तो अभी जैसे आप देखिएगा यहाँ से ये चीज है, और ये बिल्कुल भी जो हील प्रोसीजर्स को अपन कहते हैं ये बिल्कुल एक्यूरेट नॉर्मल पोजीशन से है, और अभी एक ही ड्रेसिंग है, बहुत बढ़िया। और ये अब ये चीज जो है यही अक्सर यहाँ से ही थोड़ा सा एक अक्सर कई पेशेंटों में ये चीज थोड़ी सी भारीपन आ जाती है, वो इनमें नहीं है। और बहुत बढ़िया, ये यही मूवमेंट हम लोग की कोशिश रहती है नेचुरल बन रहे। ये 9 तारीख को इनको लगी थी, और 9 तारीख के बाद में 5 तारीख को लगी थी, 5 को लगी थी। 1 महीना होने वाला है ये अब ये बिल्कुल ओके है। ये अब आप हल्के से खड़े होइएगा सर। हाँ अब आप है ना हल्का सा इस पैर पे जोर दें। हाँ हल्का सा पैर टिकाओ, प्रेशर दो, वेरी गुड। बिना सहारे के खड़े होइएगा, बिल्कुल आराम से, बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल फ्री। अब हाँ हाँ धीरे धीरे। अब आपको ये प्रैक्टिस एक, आप नीचे बैठो, ये फिर आप खड़े हो, ये फिर बैठो। आज इनको हमने खड़ा किया है, और फिर 10-5 दिन के अंदर फिर हमने इनको जैसे चलाने का आपको जरूर बताएंगे इनका स्टेप क्या रहा। आज हमने इनको खड़ा किया, फिर बैठो, फिर खड़े हो, फिर बैठो, फिर खड़े हो। हाँ जी बहुत बढ़िया। ये आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है कि ये जो अपना
बॉडी का वेट है ये हील की हड्डी लेना शुरू कर देती है। मतलब आज एक कॉन्फिडेंस अभी जस्ट हमने दिया नहीं, इन्होंने खुद ने कॉन्फिडेंस इनका विल पावर किया है और हमने इतने दिन से इनको जमीन पे पैर रखने की परमिशन नहीं दी थी। ये इनके भाई इनको लेके आए हैं। क्या नाम है सर आपका? नमस्ते, कान्हा जी। कान्हा जी, जी। तो आप तो पहले भी कई बार कई फैशन में आप आए हैं, हाँ जी। कैसा रहा आपका अनुभव? किन किन को लाए थे पहले? मैं खुद आया हूँ, मेरा ये हाथ करीब करीब यहीं ठीक हुआ था और इस हाथ के लिए में भी फ्रैक्चर था, इनके लिए मेरे को भिलवाड़ा भेजा गया था, लेकिन ये हाथ मेरा प्रॉपरली यही हुआ था ठीक। और मेरी सानी जी भी आई भी हैं और अन्य दोस्त भी आए हुए हैं जिनकी कमर में कुछ ऐसा पेन था तो यहीं पे ठीक हुए। और अभी कुछ दिन बाद मेरी छोटी सानी जी भी आएगी दीपावली। एडवांस बुकिंग चालू है, जी। मतलब और लोग लाके और देंगे। मुझे फुल कॉन्फिडेंस है, फुल विश्वास है ना कि मेरा काम हमेशा अच्छा होगा और वाजिब पैसे में होगा, पैसे भी बहुत कम है। अब जैसे कुछ दवाइयाँ हैं जिनके ही द्वारा सब काम दवाइयाँ करती हैं। वो किसी ने बोला है करने वाला ईश्वर है, काम वो कर रहा है, नाम हमारा हो रहा है। तो करने वाला तो ईश्वर है, परमात्मा है और नाम हमारा हो रहा है। हम नहीं कर रहे हैं, करने वाला ईश्वर है। बहुत अच्छा लगा आज आप खड़े रहे और जितना अब आप धीरे धीरे नेक्स्ट हम ये चाहेंगे आप बिल्कुल चल के आएंगे इजी वे। अच्छा, दवाइयाँ और कैल्शियम खाने के अंदर पनीर, प्रोटीन, हरी सब्जियां, जो भी आपका दिल करता है, मेरी तरफ से प्रोटीन वाली चीजें आपको ज्यादा चाहिए, है ना? जितना प्रोटीन खाएंगे उतना ज्यादा बढ़िया है। खा रहे हैं पनीर वाला चल रही भैया? हाँ, पनीर खा रहे हैं, है ना? हाँ सब्जियां खा रहे हैं। हाँ, क्योंकि हरी सब्जी, पनीर, कैल्शियम, जितना प्रोटीन, आयरन, दूध भी आप मतलब अच्छी डेली, है ना? दूध के अंदर अच्छा कैल्शियम है, बढ़िया है। फास्ट हड्डी उसी से जुड़नी है। दूध में रोज हल्दी डाल के पी रहे हैं। हाँ, बहुत बढ़िया। सुबह सुबह से हम ले लेते हैं। 2006 से आ रहा हूँ मैं आपके पास। 2006 से हाँ, बिल्कुल कितना साल हो गए? हो गया सर, बराबर हो गया सर। 2006 में टूटा था, तब आया था, फिर हाँ। 2011-12 में फिर टूट गया। क्या बात है, टूटते मुड़ते रहते हो। जब से पूर्ण विश्वास अपना तो यही है। वो होता है जी, देखो एक विश्वास पे खड़ा उतरना ही अहम होता है, चैलेंज। बल्लू भी गिरे हुए कपड़ा में सो रहा है। बाकी जो काम है ये इन सब दवाइयों का है, ये खुद हम हमारे हाथ से ही बनाते हैं। ये हमारे पेरेंटल ही दादा परदादा जो हैं वो बनाते आ रहे हैं, हम भी उसी नक्शे कदम पे चल रहे हैं। और ये दवाइयाँ सब आयुर्वेदिक हैं, सब घर में बनाते हैं और सब आयुर्वेदिक से ही है ये। सर अगली बार इसका एक्सरे कराना पड़ेगा। नेक्स्ट विजिट पे एक्सरे लिख के देंगे हम। पहले आके भी दिखा देना, फिर देखते हैं। वो भी देख के बता दूंगा, वो सब मेरी जिम्मेदारी है, कोई ऐसे टेंशन वाली बात नहीं करूँगा।
वो क्या एक बार एक्सरे और तो नहीं कराएंगे, ऐसे तो जरूर जरूर। घर को ले जाके दिखाएंगे ये देखो ये हाँ, हम रेडी हो गए। चुट्टी वो तो चलो मैं खड़ा हो जाऊंगा, मेरे को अनुभव होगा, नहीं घर वाले क्या देखेंगे यार एक बार एक्सरे में देख लेते हैं। नहीं दिखाएंगे साहब, बिल्कुल। ऐसे तो हम भी नहीं छोड़ते, ऐसे तो हम भी बस जब तक कि हमें भी तो पता चल ना हमने कितना क्या काम किया है। आज तुमने आपको सिर्फ खड़ा इसलिए किया है कि ये हुए कि हाँ भाई एक्सल का एक्सल के लिए पैर को ये एक सपोर्ट देते हैं हम लोग इसको पैकिंग, ताकि इससे दोनों तरफ से जो जॉइंट्स के होते हैं वो जॉइंट्स को दबा के प्रेस कर दें, ताकि हड्डी का जो बोनबोरे है वो बाहर ना निकले। ये दिखने में एक नॉर्मल पट्टी है, ये नॉर्मल तरीके से बांधी जा रही है, लेकिन यही एक हाथ की कला कह सकते हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ। जो इस चीज़ को जानते हैं वो तो पकड़ रहे होंगे कि हाँ भाई मैं क्या चीज़ करना चाह रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। बाकी तो नॉर्मल इंसान तो ये देख रहा है क्या पट्टी है। दिखने में नॉर्मल, हाँ बिल्कुल आपको लगेगा कि नॉर्मल ही चल रहा है क्या, लेकिन इस ही के अंदर जो है वो सब यही है। ऑपरेशन भी होते हैं, कई जगह ऑपरेशन भी होता है, ऑपरेशन भी के वायर डलता है और इन के वायर के अंदर भी अच्छा रहता है, कोई ऐसा नुकसान नहीं है, कई डॉक्टर्स करते भी हैं। दिखने में नॉर्मल पट्टी है, लेकिन एक पैरिस चढ़ाते हैं जिप्सो ना, उससे भी ज्यादा हार्ड है। ले स्वामी जी, अब आप वापस से देखिएगा जरा, इजी में आराम से पढ़ लीजिएगा। घर पे अब आपको जाके सिर्फ ये बताना है कि अब आज आपने पहली बार जमीन में पैर रखा है, फिर खड़े हो फिर बैठो, फिर खड़े हो फिर बैठो, है ना ये। ताकि अब जो है 5-7 दिन के अंदर आपको ये रहेगा कि कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अगला नेक्स्ट कदम में आपको जबकि जगह आएंगे नेक्स्ट मीटिंग में आपका नेक्स्ट कदम चलते बनाएंगे, ठीक है, ओके।